अमन जी, आपको किसी ने दिल से कॉल किया है, प्लीज़ आप बात कर लीजिए। अमन जी, आपको किसी ने दिल से कॉल किया है, प्लीज़ आप कॉल उठा लीजिए। अमन जी, आपको किसी ने दिल से कॉल किया है, प्लीज़ पिकअप द कॉल। अमन जी, आपको कोई याद कर रहा है, प्लीज़ आप उससे बात कर लीजिए। अमन जी, आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ आप बात कर लो।